नमस्कार। हमारा देश और पूरा विश्व आज कोविड-19 की चुनौती का सामना कर रहा है। ऐसे में हमारा फर्ज है कि हम सतर्क रहें। इसलिए जब तक दवाई नहीं तब तक कोई ढिलाई नहीं। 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 कोई नहीं। चाहत है मुझे वैक्सीन की, कब आएगी तू ओ वैक्सीन। मुझे दे दो वैक्सीन, मुझे दे दो वैक्सीन। कोरोना से बचाव के लिए जरूरी है नियमित रूप से हाथ धोना, मास्क पहनना और आपस में उचित दूरी बनाए रखना। याद रखिए, 2 गज दूरी मस्ट है जरूरी।